हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं हाजिर हूं आपके सामने चक्रवर्ती ब्याज की क्लास लेकर। अपने को चक्रवर्ती ब्याज क्लास में कल अपन डिस्कस कर चुके हैं। इसमें एक दो टाइप अपन ने डिस्कस करी थी, जिसमें मैंने आपको जो विशेष बात ध्यान में रखनी थी वो मैंने आपको बताई थी कि क्वेश्चन की स्टार्टिंग जो अपने को हमेशा करनी है वो कहां से करनी है। क्वेश्चन की स्टार्टिंग अपने को मूलधन से। अगर मूलधन दिया हो तो ठीक है, नहीं दिया हो तो मूलधन अपन क्या करेंगे, मानेंगे कैसे वो मैं आपको बता चुका हूं। उसमें ही अब अपन आगे करते हैं। तो दोस्तों कल अपन ने क्वेश्चन किए थे, वो किए थे कि 2 साल के लिए अगर अपने को चक्रवृद्धि ब्याज वगैरह पूछा गया हो तो कैसे करना। अब अपन कल अपन 7 क्वेश्चन कर चुके थे, 3 क्वेश्चन मैंने एक्सरसाइज के लिए दिए थे। अब मैं आपको करवाता हूं 11 क्वेश्चन, जिसमें अपने को दिया हुआ है कि जैसे मूलधन मेरे को दिया हुआ है 1000 रुपए। मूलधन कितना दिया हुआ मेरे को 1000 रुपए, और कहा है कि चक्रवृद्धि ब्याज की दर है 10%। तो 3 वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज ज्ञात करो। वह इसमें आगे अपन क्वेश्चन और ऐड कर लेंगे। तो देखो दोस्तों, मैंने कहा था आपको स्टार्टिंग कहां से करनी है। सबसे पहले मूलधन से स्टार्टिंग करनी है। मूलधन से स्टार्टिंग करते हैं और ट्री डायग्राम बनाना। सबसे पहले अपन क्या करेंगे कि दर को लिखेंगे। दर 10% को किसमें लिखेंगे, बटा की फॉर्म में। बटा की फॉर्म में कितना हो जाएगा, 1/10। मैं मूलधन से स्टार्ट करता हूं 1000। फिर मैंने कहा था ट्री डायग्राम आप अप्लाई करोगे, क्या यहां पर अप्लाई करोगे, दर को अप्लाई करोगे तो यहां कितना आ जाएगा अपना 100। फिर दूसरे साल के लिए आप अप्लाई करोगे तो यहां पर कितना आ जाएगा 100, और ब्याज पर ब्याज इसके लिए फिर अप्लाई करोगे यहां पर तो यह आ जाएगा 10। अब बात आती है तीसरे साल की। तो तीसरे साल का जो चक्रवृद्धि ब्याज, ध्यान से देखना दोस्तों, तीसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज जो होगा वो इस 100, इस वाले 100, इस वाले 10 और इस वाले 1000, इन चारों पे लगेगा। मैंने कहा था चक्रवृद्धि ब्याज का मतलब होता है अपना ब्याज पर ब्याज। तो ब्याज पर ब्याज लगाऊंगा तो देखो मैंने दर अप्लाई करी है इस पर, तो यह 1/10 से वापस कितना हो जाएगा बोलो 100। फिर मैंने अप्लाई करा इस पर, जब इस पर अप्लाई करा 1/10 तो कितना आ जाएगा दोस्तों ये 10। फिर मैंने अप्लाई करा इस पर इंटू 1/10 तो कितना आ जाएगा दोस्तों फिर से 10। अब ये बच गया, ये दूसरे साल वाला था, इस पर अप्लाई करूंगा मैं 1/10 तो कितना आ जाएगा दोस्तों 1। अब जो जो टर्म्स है अपने उनको जोड़ दो, बिल्कुल सिंपल है। 100 100 100, 300 10 10 10, 30, 300 प्लस 30 330 और 1। तो अपना जो चक्रवृद्धि ब्याज आएगा दोस्तों, चक्रवृद्धि ब्याज कितना आ जाएगा 331 रुपए। बिल्कुल सिंपल है, कोई डाउट नहीं। अगर इसी क्वेश्चन में मेरे को यह पूछता कि 3 साल का साधारण ब्याज बताओ, 3 साल का साधारण ब्याज बताओ, तो देखो मैंने कहा था साधारण ब्याज होता है जो केवल मूलधन पर अप्लाई होता है। साधारण ब्याज केवल किसके लिए लगता है दोस्तों, मूलधन के लिए। तो मूलधन के लिए लगता है 10 100 100 100, और साधारण ब्याज कितना हो जाएगा दोस्तों अपने पास 300 रुपए। मेरे को पूछ रहा था कि 3 साल के सीआई और 3 साल के एसआई, यानी कि 3 साल के चक्रवृद्धि ब्याज और 3 साल के साधारण ब्याज में अंतर बताओ, तो कितना हो जाएगा दोस्तों 31 रुपए। तो देखो एक ट्री डायग्राम से अपन कितने सारे क्वेश्चन का जवाब दे सकते हैं। मेरे को अगर ये पूछ ले यहाँ पे कि तीसरे साल का, ध्यान से सुनो दोस्तों क्या पूछा है मेरे को कि तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज बताओ, तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज बताओ। ध्यान से देखना दोस्तों, तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज देखो ये और ये कौन से थे, दूसरे वर्ष थे, तीसरे वर्ष वाले देखो 100 110 120 और 1। तो तीसरे वर्ष चक्रवृद्धि ब्याज कितना हो जाएगा दोस्तों 121 रुपए। तो एक ट्री डायग्राम से आपके कितने सारे क्वेश्चन हो रहे हैं, ठीक है, गॉट इट। तो आप एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन अपने पास है, यदि नरेश ने 2160 रुपए किसी को 3 वर्ष के लिए चक्रवृद्धि ब्याज की दर 16.2/3% पर उधार दी है, तो बताइए वह व्यक्ति नरेश को कितनी राशि 3 वर्ष बाद लौटाएगा। कितनी राशि 3 वर्ष बाद लौटाएगा। देखो मैंने कहा था सबसे पहले मूलधन दिया हुआ तो क्वेश्चन की स्टार्टिंग मूलधन से कर ली। उसके पहले अपने को क्या पकड़नी है, दर पकड़नी है। दर अपन ने पकड़ी, अपन लिखा दर कितनी देगी थी अपने को 16/2/3%। मैंने कहा था इसको अपने को किसमें चेंज करना है, बटा के फॉर्म में चेंज करना है। अगर सीधे अपने को याद है ठीक है, नहीं तो
अपन चेंज कर सकते हैं 16 इंटू 3 48 प्लस 2 यानी कि कितना हो जाएगा 50/3 डिवाइडेड बाय 100 तो ये हो जाएगा अपना 1/6। अब मैंने कहा आपको कि आप मूलधन पे अप्लाई कर दो इस दर को, मूलधन पे अप्लाई करो। बात कितने वर्ष के लिए कर रहा था? 3 वर्ष के लिए कर रहा है बात, तो अपने को 3 बार अप्लाई करनी पड़ेगी। तो पहली बार जब मैंने अप्लाई किया मूलधन पे तो कितना आया 1/6, 1/6 का इसमें भाग दोगे आप 6 3 18 अपना आया 3 36 और ये आएगा अपना 360 360 रुपए। ये पहले वर्ष का आ गया। दूसरे वर्ष के लिए जब अप्लाई करोगे तो मैंने कहा कि ब्याज पर ब्याज, तो इस पर अप्लाई करोगे तो ये तो सेम ही आएगा अपना 360 और इस पर अप्लाई करोगे फिर से आप क्या 1/6 तो आएगा ये 60। ठीक है दोस्तों। फिर मैंने कहा कि तीसरे साल के लिए, ये पहला साल हो गया, फिर ये और ये आया दूसरे साल के लिए। फिर जब तीसरे साल के लिए अप्लाई करोगे तो इस पर जब अप्लाई करोगे इनटू 1/6 तो आपका आएगा 360, वो तो सेम ही आएगा। फिर इस पे और इस पे अप्लाई करनी। जब मैंने इस पे अप्लाई किया 1/6 को तो आएगा 60, जब इस पे अप्लाई किया मैंने 1/6 को तो भी आएगा 60, और जब इस 60 पे 1/6 को मैं जब अप्लाई करूंगा तो मेरे पास कितना आएगा दोस्तों 10। ठीक है, कितना आएगा मेरे पास अपना 10 आएगा इस पे। तो दोस्तों ये आपको थोड़ा विजिबल नहीं हो रहा होगा तो मैं आपको छोटा लिख दूं। 1/6 पे अप्लाई करोगे तो कितना आएगा दोस्तों 10। फिर उसके बाद में अपने को करना क्या है कि जो भी है नीचे वाली जो वैल्यू है उस सारी की सारी वैल्यू को अपने क्या कर देना है, ऐड कर देना। 360 360 और 360 इसको ऐड कर देना है। 60 60 60 और इसको 10 तो 60 18 190 190 हो जाएगा 72 720 और 720 प्लस 360 1080। तो 1080 इसमें कितना जोड़ दोगे आप 720 1080 आ जाएगा और 1080 में आप कितना ऐड कर दोगे फिर अपने ऐड करना 190 तो 9 7 1270। तो ये अपना चक्रवृद्धि ब्याज, ये तो चक्रवृद्धि ब्याज है। इसने कहा कितनी राशि लौटाएगा तो दी कितनी थी भाई, जो मूलधन दिया वो तो लेगा ही वापस, तो इसमें 2160 और ऐड कर दो 0 आंसर हो गया 1 2 1 3 1 4 और 2 1 3 यानी कि इसको कितने रुपए दे देगा वापस, ये 3430 रुपए वापस इसको क्या कर देगा लौटा देगा। ये अपना देखो वही चीज अगर मेरे को पूछता कि तीसरे साल का ब्याज बताओ उसमें भाई तीसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज हो, तीसरे साल चक्रवृद्धि ब्याज देखो कितना होगा 360 60 60 और 10 यानी कि 60 और 60 कितना हो जाएगा 120 130 इसको किसमें ऐड कर दोगे 360 में करोगे तो 460 प्लस 490 तो और तीसरे साल का पूछा, तीसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज तो ये कितना हो जाता दोस्तों, ये हो जाता आपने 490। ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन अपना है, जैसा कल अपने टाइप 2 की थी, अपने टाइप 2 की थी उसमें क्वेश्चन ऐसे कुछ थे कि किसी धन पर 2 वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर कितना देर का, अपने को कुछ देर का अंतर चक्रवृद्धि ब्याज की दर देर की धन पूछा था। अब अगर यही क्वेश्चन मैं कैसे करता हूं, यदि किसी धन पर 3 वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर देर का अपने को 75 रुपीज तथा चक्रवृद्धि ब्याज की दर कितनी दे रखी है अपने को, चक्रवृद्धि ब्याज की दर दे रही 12.5%, तो वह धन ज्ञात कीजिए। मैंने आपको कहा था कि ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए जब भी अपने को स्टार्टिंग कहां से करनी है, सबसे पहले तो अपनी जो दर है उसको पकड़ेंगे और दर को किसमें चेंज करेंगे बटा की फॉर्म में। तो दर मेरे पास कितनी है दोस्तों 12.5%, 12.5% को मैं बटा में चेंज करूंगा, 12 दूनी 24 और 1 25 तो मैं लिख दिया 25/2 डिवाइड बाय 100 4 टाइम कैंसिल होगा और ये आएगा अपना 1/8। फिर मैंने कहा था कि जितने वर्ष की बात कर रहा हो, जितने वर्ष की बात कर रहा हो उतने वर्ष क्या जो हर है उस पर उतनी ही गात लगा देंगे, उस पर उतनी गात चढ़ा देंगे, उसको अपन क्या मान लेंगे मूलधन। तो अपने को जो मूलधन मानना है वो मूलधन कितना मानेंगे अपन 8 है और 3 वर्ष के लिए बात कर रहा था 8 की घात 3 तो 8 × 8 64 × 8 हो जाएगा अपना 512। कितना हो जाएगा दोस्तों 512। अब अपन मैंने कहा था अब इस पर दर अप्लाई कर दो, ये मूलधन आ गया दर अप्लाई करो, देखो करो दर अप्लाई क्या करोगे 1/8 इस पर अप्लाई करोगे तो कितनी बार अपना हो जाएगा 64। पहले वर्ष के लिए अप्लाई कर दिया, दूसरे वर्ष के लिए जब इस पर अप्लाई करोगे तो इंटू 1/8 करोगे तो 64, यहाँ ब्याज पर ब्याज लगाना तो 1/8 यहाँ भी अप्लाई करोगे तो ये कितना आएगा 8 आएगा। तीसरे साल के लिए करोगे तो इस पर 1/8 करोगे तो ये अपना आ जाएगा 64, फिर इस पर 1/8 करोगे तो ये अपना कितना आ जाएगा दोस्तों 8
और फिर इस पर जब 1/8 करोगे तो ये भी कितना आ जाएगा दोस्तों 8, और इस 8 पर जब 1/8 अप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा 1। अप्लाई कर ली। ध्यान से देखना मैंने क्या किया है, 512 में मेरे पास मूलधन था, मैंने मूलधन के लिए पहले वर्ष के लिए अगर निकालना था तो मैंने क्या अप्लाई किया, एक बार आ गया। दूसरे साल के लिए जब मेरे को निकालना था, मेरे को 512 पर अप्लाई कर दिया मैंने, आ गया 64, और इस 64 पर अप्लाई कर दिया तो आ गया मेरे पास 8 आ गया। फिर उसके बाद मैंने क्या करा है कि तीसरे साल पर, क्योंकि 3 साल की बात कर रहा था, 3 साल के लिए अप्लाई करा, 512 पर अप्लाई करा 64 पर अप्लाई करा 8, इस वाले 64 पर अप्लाई करा 8, और इस 8 पर मुझे अप्लाई करना पड़ेगा क्योंकि ब्याज पर ब्याज लगाना है ना अपने को। तो ये दूसरे साल में आया था 8, तो इस पर ब्याज लगेगा, फिर से 1 रुपया लगेगा। बोलो सही है। अब क्या करना है देखो, अपने को कह रहा है कि तीसरे साल में 3 साल का जो चक्रवृद्धि ब्याज है, साधारण ब्याज है, उसमें अंतर कितना है दोस्तों 75। क्वेश्चन में दिया हुआ, अगर मैं मूलधन 512 मानता हूं तो अंतर देखो कैसा होगा। ये जो आपका है ये पूरा का पूरा क्या है दोस्तों, ये है अपना साधारण ब्याज, ये अपना क्या है साधारण ब्याज, और ये पूरा मिला के क्या है अपना चक्रवृद्धि ब्याज। अपने को चाहिए अंतर, तो बोलो क्या हो जाएगा अपना अंतर जो पीछे बचा 8 16 24 प्लस 1, तो कितना हो जाएगा अपने अंतर हो जाएगा अपना, कितना हो जाएगा दोस्तों 25। तो मैं लिख दूंगा कि 3 साल के सीआई और 3 साल के एसआई साधारण ब्याज में अंतर अपना कितना आ गया 25। अब ये अंतर कितना आया अपना 25, लेकिन क्वेश्चन कह रहा ना साहब 25 नहीं, ये कितना है 75 है। कितना होना चाहिए 75। 75 कितने गुना पर बैठेगा बोलो 3 गुना पर बैठेगा, तो मूलधन भी कितने गुना पर बैठेगा गुना 3 पर। जब ये 3 गुना पर बैठेगा तो देखो जब भी अपना गुना करना हो तो 512 को पूरा करने के लिए पहले 500 गुना कर लो 3 से, कितना हो गया 1500, और फिर 12 को कर लो तो कितना हो जाएगा दोस्तों 36। तो अपना कितना उत्तर आ जाएगा ये 1536, ये अपना उत्तर है, ये अपना उत्तर है। अगर आपको उस तरीके से जानते हो जैसा तो उसमें देखो 2 बार सूत्र अप्लाई करने पड़ेंगे आपको, 2 बार सूत्र अप्लाई कहां करने पड़ेंगे, पहले चक्रवृद्धि ब्याज के लिए सूत्र अप्लाई करोगे, फिर साधारण ब्याज के लिए सूत्र अप्लाई करोगे, फिर दोनों में अंतर निकालोगे, अंतर निकालो देखोगे कितने गुना पर है, भाई इतने गुना पर तो इसको इतना गुना तो क्यों ना पर सीधा ही कर लो। ठीक है दोस्तों, अगर इसी में अपने को ये पूछता क्वेश्चन फिर से मैं आपको करवाता हूं एक बार कि पूछता है तीसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज बताओ, तीसरे साल का, तो तीसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज बताओ, तीसरे साल का देखो चक्रवृद्धि ब्याज 64 8 8 और 1, इसको जोड़ के कितने गुना पर बैठा उसके हिसाब से उसको बैठा। ठीक है दोस्तों, नोट कर लीजिए। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन जो अपनी पहली और दूसरी टाइप है उसके मैं लास्ट क्वेश्चन करवा रहा हूं आपको। क्वेश्चन देखो दिया हुआ आपने को, यदि 3 वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज का अंतर 140 रुपए, सेम वही क्वेश्चन जो पिछला किया था आपने, बस डेटा चेंज किया, तथा चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर 11 से 1/9% है तो मूलधन ज्ञात कीजिए तथा 5 वर्ष का साधारण ब्याज भी ज्ञात। 2 क्वेश्चन। सबसे पहले मैंने कहा था ऐसे क्वेश्चन में देखते ही अपने को क्या लिखानी है दर, दर कितनी दी हुई दोस्तों अपने को 11 से 1/9%, सीधा आपको याद है ठीक है, नहीं तो 11 × 9 99 99/100 100/9 और 100 से 100 गुना करोगे तो 1/9, ये आ जाएगा दर अपनी बटा के। अब मैंने कहा था देखो मूलधन दिया हुआ नहीं, मूलधन मानना अपने को दिया कि 3 वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज, तो अपने अल्टीमेटली यहां तक पहुंचना है। 3 वर्ष के चक्रवृद्धि ब्याज साधारण ब्याज को अंतर अपना मूलधन मान के निकाल के फिर उतने गुना पर बैठा देंगे। 9 अगर लेना है अपने को तो 9 का क्या 3 वर्ष के लिए बात कर रहा है, 3 वर्ष के लिए तो 9 का क्या ले लेंगे क्यूब 9 × 9 81 और 9 कितना हो जाएगा दोस्तों अपना 729 729 करके देख लीजिए 81 × 9 72। ठीक है दोस्तों, अब क्या करना है अपने को 1/9 इस पे अप्लाई करनी, तो पहले वर्ष के लिए जब 1/9 अप्लाई करोगे तो दोस्तों कितना आएगा 81 आएगा, पहले साल के लिए आएगा। दूसरे साल के लिए जब 1/9 अप्लाई करोगे तो इंटू 1/9 अप्लाई करोगे तो 81 आएगा, तो इस पर भी 1/9 अप्लाई होगी तो इस पर 1/9 अप्लाई होगी, इसके लिए कितना आ जाएगा दोस्तों 9 आ जाएगा 9। तीसरे साल के लिए अप्लाई करोगे दोस्तों तो इंटू 1/9 अप्लाई करोगे तो इस पर आ जाएगा 81, इसके लिए जब अप्लाई करोगे तो कितना आएगा दोस्तों 9 आएगा, फिर इस 81 पर अप्लाई करोगे जब 1/9 तो कितना आएगा दोस्तों 9 आएगा, फिर इस पर अप्लाई करोगे 1/9 तो कितना आएगा दोस्तों 1 आएगा। बस हो गया क्वेश्चन अपना, इतना ही काम करना था आपने को। देखो अब क्या है कि तीसरे साल के चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर, अपने अनुसार जब 729 माना मैंने तो साधारण ब्याज और चक्रवृद्धि ब्याज अंतर कितना आ रहा है, ये पूरा कितना कौन सा ये वाला पूरा क्या है, मैं ये मेरे पास है अपना जो ये है मेरे पास क्या है पूरा साधारण ब्याज है, बचा हुआ इनके बीच अंतर है तो 9 9 9 कितना हुआ दोस्तों
27 प्लस 1 यानी 28। अंतर कितना है? 28। बट क्वेश्चन कह रहा है ना साहब 28 नहीं, अंतर आपका कितना है? 140 रुपए। कितने गुणा पर बैठा है देखो दोस्तों, 5 गुणा पे 20 5 100 8 × 40 140 हो गए। तो ये भी कितने गुणा पर बैठेगा दोस्तों? गुणा 5 पर बैठेगा कि नहीं बैठेगा? जब ये गुणा 5 पर बैठेगा तो क्या करना है अपने को? 5 से मल्टीप्लाई करनी है। 45 सिल गया 4, हासिल गया 1। तो दोस्तों अपना आंसर कितना आ जाएगा? 3645 रुपए। ये अपना आंसर आ गया। एक को जो अपना मूलधन था वो आ गया 3600। अब इसने कहा है अपने को कि 5 वर्ष का साधारण ब्याज भी अपने को क्या करना है? ज्ञात करना है। तो 5 वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात करने के लिए कोई दिक्कत ही नहीं है। ये देखो 3 वर्ष का तो ये रहा कि नहीं रहा? चौथे वर्ष का अगर निकाल तो फिर 1/9 करता तो ये भी कितना आता? 81 आता। 5वें साल के लिए निकाल तो फिर से कितना आता दोस्तों? ये भी 81 आता कि नहीं आता? अगर ये 81 आता तो इन 5 साल के लिए क्या होगा? 81 81 81 81 इन सब क्या कर दोगे? ऐड कर दोगे। जब 81 × 5 करोगे, 81 × 5 और इसको 81 × 5 का निकला और 5 से मल्टीप्लाई करना है क्योंकि वो पूरा भी कितने गुना में बैठा है? 5 गुना में बैठा है। तो 81 × 5 करोगे 5405 × 5 तो ये अपना हो जाएगा 2000 और 2025 रुपए। तो ये आ जाएगा अपना दूसरा आंसर कि 5 साल का कितना हो जाएगा दोस्तों साधारण ब्याज? तो 2025 रुपए। तो उम्मीद करता हूं कि आपको जो 2 टाइप है वो समझ में आएगा। फिर भी कोई डाउट होगा तो मैं आपको अपने व्हाट्सएप नंबर दे दूंगा एक बार क्लास होने के बाद। तो आप मेरे को जो भी डाउट है, कोई क्वेश्चन आपके पास जो भी से नहीं हो रहा हो आपसे या आपको उसमें दिक्कत आ रही है तो आप यहाँ पर मेरे को डिस्कस कर सकते हो। तो मैं आपको व्हाट्सएप पे वापस आंसर उसका सॉल्यूशन सेंड कर दूंगा या फिर अच्छा क्वेश्चन होगा तो अपन यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे। तो इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर अपन नेक्स्ट टाइप की ओर बढ़ते हैं। देखिए दोस्तों अपनी अगली टाइप किसी तरह CI था। पहले में अपने देखा था कि अपने को मूलधन दिया हुआ है, दर दी हुई है और चक्रवृद्धि ब्याज पूछा। दूसरी टाइप में मैंने देखा था कि अपने को मूलधन नहीं दिया हुआ था, दर दी हुई थी और चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज में अंतर दिया। तीसरी टाइप में देखो क्या है। तीसरी टाइप में अपने को दूसरे वर्ष का या तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज दिया हुआ होगा, दर दी हुई होगी और मूलधन ज्ञात करना होगा। क्वेश्चन किसी धनराशि पर दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज 81 रुपए है तथा चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर 12.5% है तो मूलधन ज्ञात कीजिए। मैंने कहा क्वेश्चन की स्टार्टिंग कहां से करनी है दोस्तों? मूलधन से। मूलधन से। तो अपने को सबसे पहले पकड़ेंगे क्या अपन? दर पकड़ेंगे। तो दर कितनी है देखो, दर है मेरी 12.5%। अब तो याद हो चुका होगा आपको 12.5% का। याद नहीं हो चुका तो कोई टेंशन नहीं है। 12 × 2 24 प्लस 1 25 तो लिखोगे 25/2 डिवाइड बाई 100 4 टाइम्स 1/8 हो गया अपना 1/8 बटा में। अब देखो बात कितने वर्ष की? 2 वर्ष की कर रहा है तो जो हर में है उसके उतनी घात लगा दो। 8 की घात 2 कितना हो जाएगा दोस्तों? 64। तो जो अपन मूलधन मानेंगे, जो मूलधन माना वो कितना मानेंगे अपन? 64 मानेंगे। अब ये दर अप्लाई करो। पहले साल के लिए वही दर अप्लाई करोगे तो कितनी आएगी दोस्तों? 8। दूसरे साल के लिए जब दर अप्लाई करोगे तो यहां तो आएगा 8 और जब यहां अप्लाई करने जाओगे तो कितना आएगा दोस्तों? अब देखो दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज, इसमें से देख के बताओ कि दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कौन सा? भाई ये तो क्या अपने पहले वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज है। दूसरे कौन सा जुड़ा है? एक तो इस पर और एक इस पर ब्याज। तो दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कौन सा जुड़ा है दोस्तों मेरे पास? 9। लेकिन ये कह रहा है ना साहब 9 नहीं है, अपने हिसाब से तो कितना आया? 9। कब आया? जब अपन ने मूलधन कितना लिया? 64। लेकिन ये कह रहा है कि साहब ये कितना है? 81 है। तो कोई दिक्कत नहीं है। कितने गुना पर बैठा है? 9 गुना पर बैठा है। तो ये मूलधन भी अपना कितने गुना पर बैठ जाएगा दोस्तों? 9 गुना पर बैठ जाएगा। तो 9 चौक 36 हासिल का 3 54 और 3 17। तो दोस्तों अपना आंसर क्या हो जाएगा बोलो? 576 रुपए। आया समझ में? नोट कर लीजिए एक बार इसको। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन बिल्कुल वैसा ही है। प्रैक्टिस के लिए किसी धनराशि पर दूसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज, इस बार कितना दिया हुआ है? 56 रुपए। ब्याज की वार्षिक दर कितनी दी है बोलो? 16/2/3%। मैंने कहा था कि जब सबसे पहले किसको पकड़ना है अपने को? दर को। रेट 16/2 आपको सीधा याद है कि 1/6 है। नहीं याद कोई दिक्कत नहीं है। 16 × 3 कितना हो जाएगा? 48 + 50 तो 50/3 डिवाइड बाई क्या करोगे? 100 2 टाइम्स कैंसिल हो जाएगा, ये आ जाएगा 1/6 बटा में 1/6 आ जाएगा।
अब अपने को क्या करना है, कह रहा है कितने साल की बात कर रहा है, दूसरे 2 साल की बात कर रहा है, 2 साल की बात कर रहा है, कितना स्क्वायर लगा देंगे, 2 स्क्वायर लगा देंगे तो इसका स्क्वायर हो जाएगा। तो अपने मूलधन कितना मान लिया अपन ने 36। अब वापस रेट अप्लाई कर दो, 1/6 करोगे तो यह कितना आ जाएगा 6, फिर दूसरे साल के लिए अप्लाई करोगे तो पहले साल के लिए होगा, दूसरे साल के लिए अप्लाई करोगे 6 और इस पर 1/6 अप्लाई करोगे तो कितना आएगा दोस्तों 1। क्वेश्चन कह रहा है अपने को कि 56 रुपए, कितना 56 रुपए, क्या दूसरे वर्ष का सीआई, यहां से अपने को दूसरे वर्ष का सीआई कितने रुपए मिल रहा है 7 रुपए, लेकिन ये कह रहा है नहीं साहब 56 है, यानी कि कितने गुणा पर बैठा है बोलो, गुणा 8 पर बैठेगा, तो ये फिर से कितने गुणा पर जाके बैठ जाएगा, ये भी बोलो इंटू 8, जब इंटू 8 करोगे तो 54 हासिल का 5, 24 और 5 29, तो कितना रुपये का आंसर हो जाएगा अपना 48, सॉरी 48 हासिल का 8 हासिल का 4 और 8 3 24 और 4 88, तो कितना रुपए आ जाएगा अपना 288। ठीक है दोस्तों, तो अपने को क्या काम किया अपन ने कि जो अपन ने मूलधन माना था उसके अकॉर्डिंग अपन ने क्या करा, दूसरे साल का क्या निकाला अपन ने, दूसरे साल का चक्रवृद्धि ब्याज निकाला, जो क्वेश्चन में दिया हुआ कितने गुणा पर बैठा है उसी चीज को उतने गुणा पर बैठा। ठीक है, नोट डाउन कर लीजिए। देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन अपना क्या है, अब देखो पिछली बार 2 साल की बात कह रहा था, तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज कितना है दोस्तों 98। चक्रवृद्धि ब्याज की वार्षिक दर कितनी है 16 से 2/3, तो मूलधन ज्ञात कीजिए। देखो सबसे पहले मैंने कहा था दर से पकड़ोगे 16 से 2/3%, अभी देख चुके हैं अपन, या तो आपको ठीक है तो चेंज कर लोगे कि बटा में कितना आएगा 1/6। अब तीसरे साल की बात कर रहा है तो इसका 6 का क्या लोगे क्यूब, 36 इंटू 6 तो 216, क्या लोगे दोस्तों 216। तो ये आपका क्या मान लिया मैंने मूलधन है, ये माना है मैंने, ठीक है माना है, और माना कैसे इसकी क्यूब लगा के 6 का क्यूब, क्यों लगाया क्योंकि 3 साल की बात कर रहा था। क्या करा फिर मैंने दर को अप्लाई करा 1/6 आया, दर को जब अप्लाई करा 1/6 आया तो यहाँ पर आएगा मेरे पास दोस्तों 36, और दूसरे साल के लिए जब दर को अप्लाई करा तो यहाँ तो आ जाएगा 36 और इस 36 के लिए कितना आ जाएगा दोस्तों 6। तीसरे साल के लिए बात करेगा तो 1/6 तो यहाँ आ जाएगा 36, इसके लिए जब अप्लाई हुआ तो कितना आ जाएगा 6 और इसके लिए जब अप्लाई हुआ तो कितना आ जाएगा दोस्तों 6 और इसके लिए जब अप्लाई हुआ तो कितना आ जाएगा दोस्तों 1। अब करेंगे तीसरे साल का तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज, तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज जोड़ो देखिए कितना आएगा, चक्रवृद्धि ब्याज जोड़ोगे कितना आएगा तीसरे वर्ष का कौन सा है ये और कितना लिया है दोस्तों 98, जोड़ो 6 36 और 6 42 और 42, तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज की बात, हाँ ठीक है 36 और 6 42 और 6 48 और 1 49 हो गया अपने पास ये वाला। यदि ये दूसरे साल में आ गया तो अपने कितना हो गया दोस्तों ये 49 हो गया। अपना को कह रहा है क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कितने पे 98 पे, तो कितने गुना पर हो गया गुना 2 पे हो गया, जब ये गुना 2 पर हो गया तो ये जो अपना मूलधन है वो भी कितने गुना पर होगा 2 गुना पर होगा, 216 इंटू 2 करोगे तो कितना आ जाएगा दोस्तों 432, तो ये अपने को ध्यान रखना है। ठीक है, तो ये हो गए अपने इस पे आधारित क्वेश्चन। तो सीआई थर्ड अपने 3 टाइप कर लिए, फर्स्ट सेकंड और थर्ड। ध्यान हमेशा ट्री डायग्राम में रखना है, ट्री डायग्राम का भी इसको नोट कर लीजिए, तो ट्री डायग्राम बताता हूँ कि कौन कौन सी चीज कैसे कैसे आएगी इसके अंदर। ठीक है, तो एक बार आप इसको नोट कर लीजिए। देखिए दोस्तों ट्री डायग्राम अपने ऐसे बात करता है, जैसे मैंने कहा था ये अपना मूलधन है, ये अपना क्या है दोस्तों ये अपना मूलधन। अब मैंने कहा था कि मूलधन के लिए जब तुम पहली बार दर अप्लाई करोगे तो पहली बार यहां पर रेट अप्लाई करोगे, रेट बाई 100, ये रेट अप्लाई करेंगे अपने हर बार रेट अप्लाई करोगे, यहां पर अपने को जो मिलेगा, फिर दूसरी बार जब अप्लाई करोगे तो इस पर अप्लाई करोगे, एक तो इस पर अप्लाई करोगे, इस पर अप्लाई करोगे। ठीक है, तीसरी बार अप्लाई करोगे तो देखो कहां अप्लाई करोगे, इस पर तो ये आ जाएगा अपने इसका, तो इस पर तो ये आ जाएगा, इस पर फिर से तो ये आ जाएगा, इस पर तो ये आ जाएगा। अब देखो ये जो ऊपर वाला आएगा ये आपने आएगा 3 वर्ष का साधारण ब्याज। ठीक है दोस्तों 3 वर्ष का साधारण ब्याज। अब जो नीचे वाला आएगा साधारण ब्याज को हटा दो, तो ये जो नीचे वाला आएगा वो आएगा 3 वर्ष के चक्रवृद्धि में साधारण ब्याज में अंतर। ठीक है, फिर उसके बाद में अगर मैं देखूं कि मेरे पास ये वाला है तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि ब्याज, अगर मेरे को पूछे तो ये ए, ये बी और ये सी, ए बी और सी, ये किसके आएगा तीसरे वर्ष का चक्रवृद्धि। दूसरे वर्ष का पूछे तो ए प्लस बी, ये वाला ए, ये वाला कौन सा है दूसरे वर्ष का। ठीक है, तो एक बार इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर आपको मैं प्रैक्टिस क्वेश्चन लिखवा देता हूं।
देखिए दोस्तों, ये आपके लिए 2 प्रैक्टिस क्वेश्चन है, इनके आंसर नीचे दिए गए हैं। आप एक बार इनको अच्छे से ट्राई कीजिए। पहले आप पूरा वीडियो देखिए आराम से, फिर ट्राई कीजिए। अगर वीडियो अच्छा लगे तो शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। इसके जो अगले टाइप है अपन नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, गुड बाय दोस्तों।